Hi friends, today I am again here with the class 12th accountancy and this is the fourth video lecture from issue of debenture class 12. Students, in previous video lecture we have learned about the theoretical portions as well as passing the journal entry in different conditions etc. If you are not read from starting, you have to go in my playlist and find out all the video lectures. And this is the last video lecture in which we are going to read about the interest on debenture. And if you are first time here, so please like and subscribe the channel. Now, listen. Interest on debenture. Here, we all know that on the interest, the company have to pay the interest at a fixed rate, and this fixed rate as per the agreement of company as well as the debenture holder. Means ye jo debenture, we are already know that the debenture is an agreement of acknowledgement of, and the interest payable on debenture of their face value. Means if the company issued 8% debenture of rupees 5 lakh, it means company have to pay interest on this amount. Even this debenture issued by company at discount or at premium, it does not matter, company have to pay the interest only their face value. ये तो आपको पता होना चाहिए कि company interest किस पे paid करेगी, तो company interest paid करेगी इसके face value. अब देखो यहाँ पे interest क्या हो जाएगा, तो 5 lakh का 8%, it means 40,000. If the rate of interest is 7%, then 35,000. तो ये कंपनी को इंटरेस्ट पेड करना होता है. And the government says that the company have to pay the interest after deducting the tax on such amount. Means कंपनी कभी कभी इन सम केसेस ऐसा होता है कि गवर्नमेंट कहती है कि अगर आप अमाउंट को बांटते हैं, कुछ कंपनियां डिवेंचर इश्यू करती हैं, तो जो इंटरेस्ट का अमाउंट होता है ये इतना स्मॉल, सॉरी यहाँ 40,000 है, अमाउंट स्मॉल ना हो कि बहुत लार्ज अमाउंट होता है कभी कभी, तो गवर्नमेंट सोचती है कि एक एक लोगों से टैक्स लेने से अच्छा है कि वहीं पे जब आप बांटने जाएंगे इंटरेस्ट, तभी हमारा हिस्सा क्या कीजिए, हमको पेड कर दीजिए और डिवेंचर होल्डर्स को आप अमाउंट बचा हुआ पेड कर दीजिएगा. तो दो सिचुएशन होता है. तो यहाँ पे हमको जर्नल एंट्री पढ़नी है. फर्स्टली ड्यू की एंट्री होती है व्हेन इंटरेस्ट ड्यू. अगर केवल इंटरेस्ट है तो हम लिखते हैं डिवेंचर इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट टू, किसको देना है, डिवेंचर होल्डर. ठीक. इफ टीडीएस आल्सो ड्यू, अगर जो है इंटरेस्ट एंड टीडीएस दोनों ड्यू होगा तो क्या होगा, तो डिवेंचर इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट टू डिवेंचर होल्डर अकाउंट एंड टू टीडीएस. क्लियर. ये सेकेंड सिचुएशन है जब टीडीएस भी इंटरेस्ट के अमाउंट में कलेक्ट करना है तब. एंड देन आफ्टर ड्यू वी हैव टू मेकिंग पेमेंट. अब पेमेंट किसको करेंगे, तो फर्स्टली डिवेंचर होल्डर को भी पेमेंट करना है और फिर गवर्नमेंट के टीडीएस का पेमेंट करना है. सो वी हैव टू पे डिवेंचर होल्डर
होल्डर अकाउंट डेबिट टू बैंक। समझदार है ना आप लोग, समझ गए होंगे पेमेंट कैसे होता है, बैंक और कैश। क्लियर, सेम थिंग। एंड पेमेंट ऑफ टीडीएस, यहां तो इंटरेस्ट की पेमेंट हुई, यहां पेमेंट ऑफ टीडीएस, बीइंग टीडीएस पेड टू गवर्नमेंट एंड इन सच सिचुएशन टैक्स फूड फॉर्म क्या होता है, टैक्स टू टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स अकाउंट डेबिट टू बैंक और कैश अकाउंट। क्लियर। हमको क्या करना होता है, फर्स्टली वी हैव टू ड्यू एंट्री एंड देन आफ्टर मेकिंग पेमेंट एंट्री। सो सिंपल क्वेश्चन, सो इजी टॉपिक, इट मे बी आस्क टू यू एज अ 3 मार्क क्वेश्चन, सो यू हैव टू प्रिपेयर इट। नाउ लिसन, one question I am going to explain or tell you and also I am going to solve it here. Now listen, XYZ issued 2,08,000 debenture of rupees 10 each at rupees 2L on 1st April 2018. The issue was fully subscribed in the term of issue of debenture interest payable at the end of financial year and TDS was collected on interest at the rate of 6 or 10%. So listen here, in this question, generally the interest payable on debenture is on half yearly basis. Is basis pay half yearly basis, and it's 6 months, it was 30th of September and second 31st March. But in our question, it says that interest is payable on annually. So listen here, company issued 2 lakh debenture, 2 lakh number of debenture at the rate of 8%, okay, of rupees 10 at his pay at the rate of rupees 12 and TDS ka jo rate diya hua hai, the tax deducted at source on interest is at the rate of 10%. Clear, it is given our question. Now this is, so what amount firstly we have to, and we have to pass the necessary general entry on 1st April 2018 and at the end of financial year means 31st March 2019. So here सबसे पहले तो हम इंटरेस्ट का अमाउंट देखते हैं, इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर व्हाट अमाउंट। सो इफ आई एम ऑलरेडी टेल्ड व्हाट इवर द डिवेंचर प्राइस ऑफ इशू प्राइस ऑफ डिवेंचर, इट डज नॉट मैटर मीन्स 8, 10 or 12, मीन्स एट डिस्काउंट हो, एट प्रीमियम हो, एट पार हो, ये डज नॉट मैटर करता है। ऑलवेज वी हैव टू मीन्स पार के है, यानी क्या, ऑलवेज हम इसके नॉमिनल वैल्यू को ही लेते हैं, फेस वैल्यू को ही लेते हैं। तो यहाँ टोटल कितना हो जाएगा अमाउंट, 20 लाख, 2 लाख × 10, 20 लाख इंटू व्हाट द रेट ऑफ इंटरेस्ट 8%। सो टोटल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट 1,60,000, ये तो इंटरेस्ट बना। नाउ सेम on 1st April, which entry we have to pass, issued entry, and issued की entry तो मेरे हिसाब से सारे बच्चों को पता होगी। So अगर आपने नहीं पढ़ा स्टार्टिंग से तो प्लेलिस्ट में जाइए, फर्स्ट वीडियो सेकेंड वीडियो लेक्चर दो देखिए, आपको आसानी से समझ में आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बैंक अकाउंट डेबिट टू 8% डिवेंचर अप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट, क्योंकि होल अमाउंट वी हैव टू रिसीव एट द सेम टाइम। सो हियर कितना, 12 × 20, सो 24
लैख एंड 24 लैख। क्लियर? देन आफ्टर वी हैव टू ट्रांसफर दिस अमाउंट सो डिवेंचर 8% डिवेंचर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट हियर 24 लैख एंड टू डिवेंचर अकाउंट एंड टू टीडीएस अकाउंट सॉरी टू एसटीआर। क्यों? क्योंकि 10 रुपए के शेयर को हमने 12 रुपए पे इश्यू किया है। इट मीन्स वी आर मीन्स कंपनी टेकिंग 2 रुपीज प्रीमियम ऑन दिस डिवेंचर। सो ऑन 2 लैख इंटू रुपीज 2 मीन्स 4 लैख वी हैव टू ट्रांसफर इन एसटीआर एंड 20 लैख वी हैव टू ट्रांसफर इन आवर डिवेंचर अकाउंट। क्लियर? In this question, it says that interest and TDS both. So here, interest debenture 1,60,000. Clear? Then after we are due entry हम पास कर रहे हैं. तो TDS कितना? तो 1,60,000 into 10% means 16,000 we have to pay to the government as a TDS. 16,000 and remaining amount 144 lakh we have to pay debenture holder। ये तो ड्यू की एंट्री किया कि हमको इतना debenture holder को देना है और इतना amount government को देना। Now payment debenture holder account, now we are going to make payment entry debenture holder account debit to cash। How many amount we have to pay? 144। भाई कितना पे करोगे? 1,60,000 से 16,000 तो गवर्नमेंट को देना पड़ गया। तो 144 डिवेंचर होल्डर को पे कर देंगे और यहाँ पे जो 16,000 हमने कलेक्ट किया है टीडीएस का वो गवर्नमेंट को देन टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स ऑन डिवेंचर वी हैव टू पे टू द गवर्नमेंट। Now it's very easy concept. You have to understand, I think, each and everything. And you have to try to solve some question. It may be after you as 3 marks. So please like and subscribe the channel. And please share more and more. Thank you.